गर्मियों के दिन थे और गर्मियों की छुटियां भी चल रही थी राहूल जोती एक शाम दोनों अपने घर के बाहर केल रहे थे तभी उनकी मम्मी और राहूल जोती जरा इधर आओ जल्दी से तभी राहूल और जोती अपने घर को चले आए जैसे ही राहूल जोती घर के अ रहे हैं फिर यह सुनकर तो राहुल जोती की खुशी आसमान छो गई चलो पैकिंग शुरू कर देते हैं नाना नानी के गाउं के लिए निकल पड़े राहुल जोती का नानी का घर काफी खूबसूरत और छोटा सा गाउं था जहां सब खेती बाड़ी करते थे और प्यार से रहते थे राहुल जोती जैसे ही नाना नानी के घर पहुँचे तो उनके स्वागत के लिए नाना नानी तयार खड़े थे राहुल जोती को नाना नानी वो ले राहुल जोती आजाओ हमारे पास को आजाओ फिर राहुल और जोती नाना नानी के पास जाकर उनसे लिपट गए फिर खास नाना नानी की बनाई हुई स्वादिस्ट खाना खाकर राहुल जोती ने थोड़ी देर आराम किया और फिर दोनों अपने नाना नानी हाल का मज़ा लूटने के लिए तैयार हो गये ये लो तुम दोनों के लिए मैंने एक हास इमली का रस बनाया है इसे जल्दी से पी लो इसे गर्मी में पिया जाता है नानी की बनायी हुई इमली का रस बीकर तो राहुल जोती एक दम तरो ताजा हो गए फिर नानी जी ने आम के पेड़ पर एक बड़ा सा जूला टांगा राहुल जोती जूले पर बैठ गए और जूला जूलते जूलते हवा में बाते करने लग गए और फिर नाना जी के साथ गूमने चले गए और फिर रात हो गई फिर राहुल जोती नानी जी के साथ रात के खाने के लिए फिर घूम कर घर लोटाए नानी जी मैं आपके हातों से खाऊंगा नानी मुझे भी किलाओ ना ये सुनका नानी जी हसने लगी ठीक है ठीक है मैं तुम दोनों को अपने हातों से किलाते हुं फिर क्या राहुल जोति ने झानी के हाथ से पीट भर कर खाना खाया और खाना खाने के बाद सब लोग सोने की तयारी करने लगे और फिर राहुल जोती को गरमी महस value महसूस होने लगी नानी जी घरके साथ सब लोग हसने लगे। यह देकर राहुल और जोती जादा कन्फीूज हो गए। आप सब हस क्यों रहे हो हमने कुछ गलत क्या है दिया क्या। ना बेटा ना तुमने कुछ गलत नहीं कहा। छोटा सा तो हमारा गाउं है। हमारे पास एसी कैसे होगा। बेटा लेकिन हमा तुम्हारे पास एक ऐसा एसी जरूर है जो तुम्हारे शहर में नहीं होगा नानी जीने फिर जाकर च्छत पर गद्दे बिछाए और सोने लगए नानी हम भी आपके पास सोएगे हाँ हाँ तुम दोनों मेरे पास सो जाओ आओ सो जाओ फिर क्या खुले आसमान के नीचे थो प्रि него खो वे के दोन गटागाँ हाँ मेरे तुम्हारे जो आसमानी मोरे नानी वाँ फूले से जरी तुम्हारे जा है जिस्ट